हेलो दोस्तों, आयुर्वेदिक हेल्थ क्लब में आपका स्वागत है। दोस्तों, जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। सब्सक्राइब करने पर आगे भी आपको स्वास्थ्य संबंधी जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों, शुरू करते हैं स्वास्थ्य संबंधी जानकारी। आज मैं आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और एलर्जी के घरेलू उपचार बताने जा रहा हूँ। सर्दी एक आम बीमारी है। जरा सा मौसम बदलते ही सर्दी मनुष्य के शरीर में धरना दे देती है। सर्दी जुकाम से नाक कान बंद हो जाते हैं, सांस लेने में भी तकलीफ होती है, गले में खराश एवं ब्लॉकेज हो जाती है। बदलते मौसम का शरीर पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है। ऐसे में घरेलू उपचार सबसे फायदेमंद होता है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता और ये आसानी से घर पर ही किया जा सकता है। दोस्तों, हल्दी बहुत ही एक अच्छी प्राकृतिक औषधि है। गर्म प्रवृत्ति होने के कारण ये सर्दी जुकाम में बहुत ही फायदा दिखाती है। रात को सोने से पहले हल्दी का दूध सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। 1 गिलास दूध में 1/4 चम्मच हल्दी डालकर गर्म करें और रात को सोने से पहले पी लें। याद रहे, इसके बाद काफ़ी देर तक आपको पानी नहीं पीना। दोस्तों, सर्दी खांसी जुकाम में अदरक सबसे अच्छी औषधि मानी जाती है। ये बहुत ही जल्दी असर दिखाती है। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अब 1 कप पानी डालकर उबालें। इसे दिन में 3 से 4 बार थोड़ा थोड़ा कर पिएं तो खांसी, सर्दी और जुकाम ठीक हो जाता है। और आप चाहें तो इसमें नींबू और शहद भी मिला सकते हैं। याद रहे, शहद को कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अदरक के कुछ टुकड़े दिन में कभी कभी चबाएं तो ये गले की खराश को ठीक कर देते हैं। दोस्तों, बादाम में बहुत ही पोषक तत्व होते हैं जो खांसी जुकाम को ठीक करने में मदद करते हैं। 5 से 6 बादाम रात को भिगोएं और सुबह इसकी पेस्ट बना लें और इसमें 1 टीस्पून बटर मिलाएं और अब इसे दिन में 3 से 4 बार थोड़ा थोड़ा करके खाएं तो सर्दी से आराम मिलता है। अगर गले में खराश हो रही हो या गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, गला बैठ गया हो, पानी पीने में भी तकलीफ हो रही हो और लार भी ना निकल रही हो, आवाज़ भी भरी भरी होगी हो, तो इन सब के लिए 1 गिलास देसी गाय का दूध, 1 चम्मच देसी गाय का घी और 1/4 चम्मच हल्दी मिलाकर कुछ देर उबालें और फिर सिप करके इसको चाय की तरह पिएं तो बहुत ही आराम मिलता है। गले का इन्फेक्शन भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, शहद में दालचीनी का पाउडर मिलाकर चाटने से खांसी जड़ से ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों, अगर आप आगे भी चाहते हैं कि आपको ऐसी जानकारी मिले तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। धन्यवाद।